नमस्कार दोस्तों, आपने यह ज़रूर नोटिस किया होगा कि जब भी बारिश होती है तो बिजली ज़रूर कड़कती है। दोस्तों इसके पीछे कुछ कारण होता है कि आपको पता है, जब भी बारिश होती है तो तेज़ हवा चलती है और हवा और जब बादल टकराते हैं तो उनके बीच में घर्षण होता है, जिससे चार्ज उत्पन्न हो जाता है। दोस्तों बादलों में हल्की हल्की नमी होती है, जिससे जब हवा टकराती है तो इन दोनों के बीच में घर्षण होता है। तो वो जो बादल कुछ धनात्मक हो जाते हैं और कुछ ऋणात्मक हो जाते हैं। जब तेज़ हवा चलती है तो उनके बीच में घर्षण होता है, जिससे चार्ज उत्पन्न हो जाता है दोस्तों। और ये चार्ज जब तेज़ी से टकराते हैं, तेज़ी से घर्षण करते हैं, तो वो बहुत ज़्यादा ऊर्जा उत्पन्न करते हैं, जिस कारण बहुत ज़्यादा रूप में बिजली कड़कती है और वो ज़मीन पे गिरती है दोस्तों। और ज़मीन का इसलिए गिरती है क्योंकि वो शून्य होती है, वो हर चीज़ को आकर्षित करती है। दोस्तों ये फैक्ट पता थी? अगर पता है तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू दोस्तों।